ਰੇਤ ਦਰਾਤ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਪਾਣੀ ਦੇ ਕਤਰਾਤ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਦਰਖਤਾਂ ਦੇ ਪੱਤਿਆਂ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਬਲਕਿ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਜਾਨਦਾਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਸਾਹਸ ਨਾਲੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਸਭ ਕਹਿ ਦੋ ਆਮੀਨ। ਮੌਜ਼ੂਦ ਆਮੀਨ ਹਜ਼ਰਾਤ, ਸੂਫੀ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਰਹਿਮਤੁਲਾ ਅਲੈਹ ਇੱਕ ਤਾਰੀਖ ਕਾ ਨਾਮ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੇਂ ਕਈ ਮਸਾਜਿਦ ਬਣਾਉਣੇ ਕਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣੇ, ਕਈ ਮਸਾਜਿਦ ਕੋ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕਰਾਉਣੇ ਕਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣੇ। ਆਜ ਯੇ ਭਾਈ ਅਤਾਰ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਮੁਝੇ ਕਹਤੇ ਥੇ ਆਪ ਇੱਕ ਕਲਿੱਪ ਬਣਾ ਕਰ ਸੈਂਡ ਕਰੇ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਤਜ਼ੀਅਤ ਕਾ। ਮੈਨੇ ਇਸਕੋ ਬੋਲਾ ਕਿ ਵੀ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੈਂ ਖੁਦ ਆਊਂਗਾ ਤਜ਼ੀਅਤ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ। ਭਾਈ ਅਬਦੁਰਮਾਨ ਉਨਕੇ ਪੋਤੇ ਹੈ ਆਫ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਕੇ ਸਾਰੇ ਬੇਟੇ ਵੀ ਯਹਾਂ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਏ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਤਾ ਉਨਕੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਜੋ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਹੈ, ਮੁਕਤਦੀ ਮੱਲੇਦਾਰ, ਅਸਲ ਤੋਂ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੋਤੇ ਹੈ ਜੋ ਮਸਜਿਦ ਕੇ ਨਮਾਜ਼ੀ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਜੋ ਹਰ ਨਮਾਜ਼ ਮੇਂ ਇਕੱਠੇ ਹੋਤੇ ਹੈ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਤੇ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ। ਅਸਲ ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਹੁੰਦੇ ਨਮਾਜ਼ੀ, ਜਿਹੜੇ ਪੰਜ ਟਾਈਮ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਬਰੇ ਜਮੀਲ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਔਰ ਨਸਲ ਦਰ ਨਸਲ ਅੱਲਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਥੇ ਮਦਰਸਾ ਬੱਚੀਆਂ ਦਾ ਬਣਾਇਆ, ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਦੀਨ ਨਾਲ ਮੁਨਸਲਕ ਕੀਤਾ, ਇਸੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਨਸਲ ਨੂੰ ਵੀ ਦੀਨ ਨਾਲ ਮੁਨਸਲਕ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਨਸਲ ਨੂੰ ਵੀ ਮੁਨਸਲਕ। ਲਾਮਾ ਮੁਜ਼ੰਮਲਉਦੀਨ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਤਾਂ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਦਰਸ ਦਵੋ, ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਤੇ ਚੁੰਕੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। ਮੈਂ ਦੁਆ ਕਰਨਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਲੱਗੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਖਾਲਸ ਉਹਦੀ ਰਜ਼ਾ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਨਜਾਤ ਦਾ ਜ਼ਰੀਆ ਬਣਾਏ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦਾ ਕੁਰਾਨ, ਹੁਲਮਤਾ ਦੁਨੀਆ ਕਲੀਲ, ਮੇਰੇ ਰੱਬੇ ਕਰੀਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਕਿੱਡੀ ਵੱਡੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਵਸੀ ਕੁਰਸੀ ਸਮਾਵਾਤੀ ਵਾਲ ਅਰਜ਼, ਮੇਰੀ ਕੁਰਸੀ ਨੇ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਸਮਾਨਾਂ ਦਾ ਹਾਤਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਪਰ ਅੱਲਾ ਆਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਦੁਨੀਆ ਹੈ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਕੁਰਸੀ ਨੇ ਹਾਤਾ ਕੀਤਾ ਇਹਦਾ, ਅਤੇ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਾ ਕੁਲ ਮਤਾਵ ਦੁਨੀਆ ਕਲੀਲ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਜਿੰਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਾ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ, ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਕਲੀਲ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਜਿਤਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਇਨਸਾਨ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਏ, ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਮਾਲ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰ ਲਏ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੌਲਤ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਨਸਾਨ ਬੇਬਸ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਪੁੱਤਰ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਬਹੂ ਕਰੀਬ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਬੀਵੀ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਬੱਚੇ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਦੋਤਰੇ ਪੋਤਰੇ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਬੁਢਾਪੇ 'ਚ ਤੈਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਮਾਲ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਅੱਜ ਜਿੰਨਾਂ ਲਈ ਕੀਤਾ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਬਰ ਵਿੱਚ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਮੁੜਨ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਕੰਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਕੰਨ ਦੇਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਪਰਿਸ਼ਤੇ ਜ਼ਰਾ ਮੁਰਦੇ ਨੂੰ ਕੰਨ ਦੇਵੋ, ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਮਿੱਟੀ ਪਾ ਕੇ ਵਾਪਸ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਛਾਪ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਕਿਉਂ? ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖਾਤਰ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਤੈਨੂੰ ਕੱਲਿਆਂ ਛੱਡ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਜਿਨ ਕੀ ਖਾਤਰ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਮਾਲਕ ਕੋਲ ਛੋੜ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਇੱਕ ਦਿਨ ਕੇਲਾ ਛੋੜ ਕੇ ਵਾਪਸ ਆਤੇ ਹੈ। ਵੀਰਾ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਕਬਰ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ, ਫਿਰ ਹਫਤੇ ਬਾਅਦ, ਫਿਰ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ, ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ। ਇਹ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅੱਜ ਫੌਤ ਹੋਇਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਸੀ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਦੂਸਰੇ ਦਿਨ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਤੀਸਰੇ ਦਿਨ ਚੌਥੇ ਦਿਨ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਹੀ ਤੈਨੂੰ ਚੱਲਦੇ ਜਨਾਜ਼ੇ। ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਅਸੀਂ ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਾਂ ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਾਸਟਰ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਸੋਟੀ ਮਾਰਨੀ ਪਹਿਲੇ ਮੁੰਡੇ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਐਂਡ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੁੰਦੇ ਸਾਂ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਡਰ ਜਾਣਾ ਕਿ ਯਾਰ ਪਹਿਲੇ ਨੂੰ ਵੱਜ ਗਈ, ਹੁਣ ਸਭ ਦੀ ਵਾਰੀ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹਨੂੰ ਵੱਜਦੀ ਜਾਣੀ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਨੇ ਹੋਰ ਡਰਨਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਹੋਰ ਜੇ ਸਰਦੀ ਆਉਣੀ ਅਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕੱਛਾਂ 'ਚ ਇੰਝ ਹੱਥ ਲੈਣੇ ਕਿ ਗਰਮ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਸੋਟੀ ਵੱਜਣੀ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਤਕਲੀਫ ਬਹੁਤੀ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਹੱਥ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਗਰਮ ਕਰ ਲੈਣੇ। ਇਹ ਨਿੱਕਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ
ਸਾਹਿਬ ਬੇਅਕਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਕੂਲ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਰ ਮਾਰ ਤੋਂ ਬਚਣ ਲਈ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਗਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮਾਸਟਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਰਨਾ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਆਉਣੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਕਿੱਡੇ ਬੇਵਾਕੂਫ ਹੈ, ਅਕਲਮੰਦ ਹੋ ਕੇ ਵੀ, ਜਨਾਜ਼ਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਖਬਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਮੇਰੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਮਈਅਤ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅੱਗੇ ਮੁਰਦਾ ਪਿਆ ਹੈ। ਛੱਡ ਪਿੰਜਰੇ ਉੱਡ ਸ਼ਹਿਬਾਜ਼ ਗਏ, ਕਰ ਅਰਸ਼ਾਂ ਵੱਲ ਪਰਵਾਜ਼ ਗਏ, ਕਰ ਵਿਥਾਂ ਦੂਰ ਦਰਾਜ਼ ਗਏ, ਫਾਨੀ ਚੰਦ ਦਿਨ ਜਗ ਤੇ ਜੀ ਗਏ ਨੇ, 88 ਸਾਲ ਜੀ ਕੇ ਗਏ ਸੂਫੀ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਫਾਨੀ ਚੰਦ ਦਿਨ ਜਗ ਤੇ ਜੀ ਗਏ ਨੇ, ਫਿਰ ਮੌਤ ਪਿਆਲਾ ਪੀ ਗਏ ਨੇ, ਇੱਥੋਂ ਸਭ ਮੁਸਾਫਰ ਥੀ ਗਏ ਨੇ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਯਾਰ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੇ, ਟਹਿ ਜਾਣਾ ਹੀ ਮਹਿਲ ਚ ਬਾਰਿਆਂ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਕਾਵਾਂ ਬਸੇ ਰਾਏ, ਦੋ ਦਿਨ ਦਾ ਹੇਰਾ ਫੇਰਾਏ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਮੁਸਾਫਰ ਸੋਚ ਰਾ, ਇਸ ਜੱਗ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਫੇਰਾਏ, ਇੱਥੋਂ ਨਜ਼ਰ ਬਚਾ ਕੇ ਟੁਰ ਚਲੀਏ, ਤੇਰਾ ਅੱਗੇ ਸਫ਼ਰ ਲਮੇਣਾਏ। ਇਹ ਮੌਤ ਨੇ ਕਿੰਨੀ ਝੱਟ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਗਾਨੇ ਬਣਾ ਦਿੱਤੇ ਨੇ। ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਸੂਫੀ ਅਬਦੁਲ ਅਜ਼ੀਜ਼, ਹੁਣ ਚੰਦ ਦਿਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਮੌਤ ਆਈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਛੇਤੀ ਕਰੋ। ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੇਹ ਟੋਰੀਏ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦਾਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੇਹ ਟੋਰੀਏ। ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਿਸਮਤ ਹਕੀਕਤ ਕਿੱਡੀ ਜਲਦੀ ਬਦਲ ਜਾਂਦੀ, ਜਲਦੀ ਕਰੋ ਮਈਅਤ ਨੂੰ ਦੇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵੀ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣਨ, ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਵੀ ਧਿਆਨ ਨਾ ਸੁਣਨ। ਰਾਤੀ ਲੱਖਪਤੀ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅਰਬਪਤੀਆਂ ਦੇ ਕਫਨ ਦਰਕੋ ਅੱਕੇ ਵੇਖਿਆ ਕਰ, ਸਿਆਲਕੋਟ ਦੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਅਰਬਪਤੀ, ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਵੀ ਜਾਇਦਾਦ ਸਿਆਲਕੋਟ 'ਚ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਫਨ ਵੀ ਵੇਖ ਅਤੇ ਸਭ ਦੇ ਵੇਖ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਫਨ ਸੋਨੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਪਿੱਤਲ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਲੋਹੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਗਲ ਵਿੱਚ ਕਫਨੀ ਪਾਈਏ। ਰਾਤੀ ਲੱਖਪਤੀ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਸਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਰਾਤੀ ਮੌਲਵੀ ਸਾਹਿਬ ਦਿਨੇ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉੱਡ ਗਿਆ ਤੋਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲੀਆਂ ਸੀ ਪਾਵਦਾ, ਰਹਿ ਗਿਆ ਪਿੰਜਰਾ ਖਾਲੀ ਡਰ ਪਿਆ ਆਵਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਬਾਪ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਬੰਦਾ ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਰਹਿੰਦਾ, ਹੱਥੀ ਮਿੱਟੀ ਪਾਉਣੀ ਪੈਂਦੀ। ਸੂਫੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਵੇਖਿਆ, ਬੜਾ ਚਮਕਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਚੰਨ ਮਨਵਰ ਸੂਰਤਾਂ ਦਿੰਦੇ ਕਬਰੀ ਪਾ। ਆ ਕਿੰਨੇ ਚਿਹਰੇ ਸੋਹਣੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਮਿੱਟੀਆਂ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਜਾਣੇ। ਇਹ ਸੋਹਣੇ ਕੱਪੜੇ ਅਗਲਿਆਂ ਉਤਾਰ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਕੈਂਚੀ ਫੇਰ ਦੇਣੀ ਏ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਫਕੀਰਾਂ ਵਾਲਾ ਲਿਬਾਸ ਪਵਾ ਦੇ। ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਬੰਦਾ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੀ ਮਰ ਜਾਂਦਾ, ਚੂੜ ਤੂਫਾਨ ਮਾਰਦਾ, ਠੱਗੀਆਂ ਮਾਰਦਾ, ਯਾਰਾਂ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ, ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ, ਗਾਹਕਾਂ ਨੂੰ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ, ਇੰਨਾ ਮਾਲ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਉੱਡ ਗਿਆ ਤੋਤਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲੀਆਂ ਸੀ ਪਾਵਦਾ, ਰਹਿ ਗਿਆ ਪਿੰਜਰਾ ਖਾਲੀ ਡਰ ਪਿਆ ਆਵਦਾ। ਸਕੇ ਤੋਂ ਸਕਾ ਕੋਈ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਉਲਾਵਦਾ, ਟੁੱਟ ਗਏ ਨੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੂਰ ਤਾਈ, ਫਿਰ ਹੋ ਕੇ ਮਜਬੂਰ ਆਖਰ ਫੱਟੇ ਤੇ ਪਾਇਆ ਏ, ਉਤਾਰ ਦਿਓ ਕੱਪੜੇ ਦੇ ਆਪ ਸੁਣਾਇਆ ਏ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਦਿਲ ਤਰਸਨ ਆਇਆ ਏ, ਪੜਨ ਪੁਸ਼ਾਕ ਥਾਂ ਥਾਈ, ਫਿਰ ਦੇ ਕੇ ਗੁਸਲ ਗਲ ਵਿੱਚ ਆ ਕਫਨੀ ਚਾ ਪਾਈਆਂ, ਲੈ ਓਏ ਬਾਬਾ ਤੇਰੀ ਅਯੋ ਹੀ ਕਮਾਈ, ਆਈ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਕਮਾਈ, ਕਫਨ ਪਾਤਾ ਗਲ। ਅਤੇ ਅਗਲੇ ਆਖਿਆ ਛੇਤੀ ਕਰੋ ਪ੍ਰੇਰਨਾ ਜੀ, ਇੱਥੇ ਚੰਨ ਮਨਵਰ ਸੂਰਤਾਂ ਦਿੰਦੇ ਕਬਰੀ ਪਾ। ਮੈਂ ਬਜ਼ੁਰਗੋ ਵੇਖ ਰਿਹਾ, 20-20 ਸਾਲ ਦੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਲ ਦੇ ਟੈਕ ਹੋ ਰਹੇ,
जवान पुत्र कबरां च पा रहे ने लोग, हुण ते घड़ी दा पता नहीं केड़े वेले जिंदगी दी शाम हो जानी है। इत्थे चन्न मनवर सूरतां ए भाई जान ने अपने बाबे तो पहले बड़े ही नप्पे होणगे, पर इन्हां नूं पुछिया जे दो चेहरियां ते मिट्टियां पाउणियां बड़ियां औखियां ने, एक मां दी कबर ते एक बाप दी कबर ते। जिन्ना सारी उम्र मिट्टी लगन ना दित्ती होए, उन्हां मुखड़ियां ते मिट्टियां पाउणियां बड़ियां औखियां होंदी। इत्थे चन्न मनवर सूरतां देंदे कबरी पाव, इत्थे रंडियां होन सुहागना हजे मनो नी लथा चाव, इत्थे गाने बनन वालियां मारन रो रो टाव, इत्थे बंदे आव परौना तू आया परौनियां नू जाना पैंदा है, इत्थे किसे वी ना पक्का डेरा लाया, इस दिल नू मैं बड़ा समझाया, है ना हथा नाल कुनबा दफनाया, परौनिया नू जाना पैंदा है। पुछे उन्हां पुत्तां कोलों उन्हां दा की हाल है, टुर गया जिन्हां कोलों प्यारा माई बाप है, उन्हां पुत्तरां वी दुख सीने लाया, परौनिया नू जाना पैंदा है। अल्लाज़ीना इज़ा साबतुहुम मुसीबतुन हालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इत्थो टुरन जनाजे गबरुआं दे गल पैन लबास फकीरां दा, इत्थे रोना पवे शहज़ादियां नू, इत्थे मंदा हाल वज़ीरां दा, तदबीरां दे चारे नहीं चलदे जदों तीर वजे तकदीरां दा, नहीं मौत किसे नू छोड़ दीजे, चुन चुन के कलियां तोड़ दीजे, मुख प्यारे वल्लों मोड़ दीज। कई वरां सब तो कम दा पुत्तर ते मौत पहलू नू आउंदी, मां दी बच्चू एक वरा बोल, प्यों दा पुत्र एक वरा बोल, भरा दे वीरा एक वरा बोल, पर हुण बोले किवें, नहीं मौत किसे नू छोड़ दीजे, चुन चुन के कलियां तोड़ दीजे, मुख प्यारियां वल्लों मोड़ दीजे, इत्थों कल्ले हो गए जोड़े ने, कईयां हत्थी पुत्र तोरे ने, कई मापिया पाए बछोड़े ने, हर याद कबर दियां कंधां नूं रख याद कपन दियां। ए उठ दे जनाजे सूफी अब्दुल अज़ीज़ साहब दी मौत तेनू सबक दे रही है, कर याद कबर दियां कंधां नूं रख याद कपन दियां बंदां नूं, छड़ जाना ही जन मरजंदां नूं, फानी चंद दिन जगते जी गए ने, फिर मौत प्याला पी गए ने, इतो सब मुसाफर थी गए ने, नहीं रहना यार प्यारिया ने, टह जाने मैल च बारिया ने, इत कावा वाग बसेरा है, दो दिन का हेरा पेरा है, इरे वीर मुसाफर सोच रहा इस जग का इको ही फेरा है, इतो नजर बचा के तुर चलिए, तेरा अगे सफर लमेरा है, आवेख कबर दी वादी नू, ए दुनिया दी बर्बादी नू, कदी कबरां च जाया कर, ये भी नक्शे जमा लिया कर, आ कबर मेरे दादे दिए, आ कबर मेरे बाबे दिए, आ कबर मैनू लोहरियां देन वाली मेरी मां दिए, आ कबर प्यार करन वाले मेरे बुढ़े सूफी अब्दुल अज़ीज़ दिए,
दिए अकबर मेरे नाल प्यार करने वाले मेरे बाप दिए ये ढेर मिट्टी दे वो चेरे ने कब्र च सिगटा ना लाया कर मुझा सियासत दियां गल्लां ना करया कर ना जी शीशा जेब चल जाया कर मुंह अपना शीशे च वेख के मिट्टी वल वेख्या कर ते नाल पड़िया कर ये ढेर मिट्टी दे वो चेरे ने इहदे थले वसदे केड़े ने कुछ तेरे ने कुछ मेरे ने ए उजड़ियां दा डेराई ओ सुंजे महल ते माड़ियां छड़ने नी झंडे विच कबरां जा गड़ने नी घड़ी चलदी चलदी रुक जानी जदों चाबे उमर दी मुक जानी नब्ज़ा रहन हकीमां ते हाथ पड़ियां गोली मौत वाली सीने ठुक जानी असां सुनिया पिया दे देसे अंदर आउनियां डाडियां मुश्कलां पारियां ने एक कोठड़ी मिलनी रहनुए जिदियां बुए ते ना कोई बारियां ने जेड़े कहंदे सी मरांगे नाल तेरे अजी उन्हां वी बारियां मारियां ने दिने राती जो तरस दे दीदनु सी अजी उन्हां वी बारियां मारियां ने जेड़े कहंदे सी मरांगे नाल तेरे अजी उन्हां वी बाजियां हारियां ने जदों फिजा च आके खजा ने रुत बदली पंछी उड गए मार उडारियां ने नासर मदनी झूठा ही जग सारा सचियां अल्लाह रसूल दियां यारियां ने सारा जहान झूठिया दा है सच्ची अल्लाह रसूल दी यारी बन गया रौनक हखिया दी कोई छोड़ के शीश महल चलिया कोई पलिया नाश ते नखरिया बेच कोई रेत गर्म दे थल चलिया कोई भुल गया मकसद आवन दा कोई करके मकसद हल चलिया छड़ मदनी गल्लां की करिए इत्थे सारा जग मुसाफर है कोई अज चलिया कोई कल चलिया अज मेरी वारी है कल ताड़ी वारी वारी आने वाली असी बड़िया लंबिया ताना अच्छा बई 40-50 साल तक बंदे नू जे गाफल भी रहना है ना ते 30-40 साल तक बंदा रह सकता ते 40 तो बाद उन्हों आप ही चानन हो जाता है जो घर वाले नज़रअंदाज करना शुरू कर देंगे ना फिर समझ जावे कि आ मेरी दुनिया है ते आखर च की बने जिन्हों मैं अज छड़ी फिरना है जो उस रब ने मैनू नज़रअंदाज करता मेरे पल्ले की रवे आ घर वाले कि कुछ बंदा करता है तो सारे नज़रअंदाज कहंदे ने ज्यो ज्यो बाबा बुढ़ा होवे नौकर सारे करदा सारा टब्बर एहो ही कहंदा बाबा क्यों नहीं मरदा ओ सारी उम्र मैं आटा गुनिया लखां कीते पेड़े गई जवानी मुड़ आया बुढ़ापा हुण कोई नहीं लगदा नेड़े टेढ़दे जम्मे लागो लंघ जांदे ए तेरे मेरे वास्ते इबरत है ना कि इन्हां दी खातर मैं ठगी नहीं मारनी उत्तों आवाज आउंदी जिन्ना लई पाप कमावे वो किथे ने तेरे कर दे कोई ना सुनू रख लो कहंदा सारे कड्डो कड्डो कर दे मेरे नबी को एक बंदा आया आंदा सोनिया मेरे मगर एक शेर लग गया है मैं ओदे मगर वेख्या मैनू मर्जी खा जाएगा मैं दौड़न लग पिया अगे अगे मैं पीछे पीछे शेर मैं दौड़दा दौड़दा एक दरखत दी टाणी ते पैर रखिया मैं वेखदा की पिया है जड़ी टाणी ते पैर रखिया है उन्हूं एक सफेद रंग दा एक काले रंग दा चूहा कट्टी जा रहे ने थले मैं वेख्या ते बहुत बड़ा कुआं है एक सप मूँह अड के बैठा है मैं हैरान हो गया मैनू कड़ी बाद या शेर खा जाएगा या सप खा जाएगा टाणी वड्डी जाएगी मैं उत्ते ध्यान मारिया काले रंग दा सफेद रंग दा चूहा मेरी टाणी नू कट्टी जा रहा है कारा फिरदा पिया है टोपा पाया होया है कहंदे ने मैं उत्ते ध्यान मारिया शहद दा छत्ता लगा है मैं उहदे ध्याने लग गया मैनू शेर भी भुल गया सफेद रंग दा ते काले रंग दा चूहा भी भुल गया वह कुआं भी भुल गया आप फरमांदे ने ख्वाब ते तेरी मौत दा पैगाम है वह शेर
इजराइल तेरे मगर लग गए, जिधर जा रहे हैं तेरे मगर ही जा रहे हैं। वो जड़ा जमीन वाला कुआं है वो तेरी कबर है, इंतजार वेच मुँह अड के बैठी हुई है। वो जड़ी कहानी ते पैर रखे आई वो सियालकोट दी 70 साल दे जिंदगी है, 80-88 साल दी जिंदगी है, 50 साल ते 20 साल दी जिंदगी है, 30 साल दी जिंदगी है। वो जड़ा सफेद रंग दा ते काले रंग दा चूहा लगा है, वो दिन ते रात नहीं तेरी जिंदगी नू आरा फिरदा पिया है। एक दिन वो टाणी कट्टी जानी है, तेनू मौत आ जानी है। वो शेर तेरे मुँह वल वेखदा पिया है, इजराइल कदों चुपट्टा मार लवे तेरी जिंदगी दी टक टक यारी फिरदी पई है। अज किन्ने बैठे जे आप फरमांदे ने एक दिन मौत आ जानी है, तेरे अंगी संगी करीब बैठे होंगे। कितने बैठे ने जिन्हां ने आखरत दी कदी फिक्र कीती है। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु 100 जंग लड़ी है, जिसम ते निशान ही निशान जंगा देने, पर मौत शहादत दी नहीं मिली। एक दिन हजरत उमर ने सिपा सलारी तो उतार के आम सिपाहियां जे खड़ा कर दिता, ते शैतान मुनाफिक दे रूप विच आया, ते आंदे खालिद तेरे नाल बड़ी ज्यादती हुई है। उमरुल मोमिनीन ने तेनू सैफुल्ला कहंदे ने, अल्लाह दी तलवार जिथे खालिद होवे फतह ही पता है। अज तेनू ना ला के पासे करता है, ते तू अंजी लड़ी जा रहा है जिवें सिपा सलार लड़ देने। हजरत खालिद दियां अखां डुल पईयां, कहंदे सोहणे बंदे आ, खालिद उदों भी रब दी रजा वास्ते लड़दा सी, खालिद हुण भी रब दी रजा वास्ते लड़दा। साडा मस्जिद दे इश्तिहार च नां ना लिखिया होवे ते असीं जंदा ही नहीं देंदे कि भाई उहदे कोल लै जिहदा नां लिखिया ही। मस्जिद च बंदे नाल लड़ाई हो जाए मस्जिद का चंदा बंद कर देने, चल लिया जाए मस्जिद नूं देईदा है, बंदियां नूं नहीं देईदा। चंदा अल्लाह नूं देईदा है, बंदियां नूं नहीं देईदा। अपने मालक नूं जमा कराईदा है, जिहड़ा तैनूं डबल करके देवेगा। दै दुनिया ते 70 आखर मैं कितने दोस्त बैठे ने जिन्हां दे मुँह च लफज वेख्या है, वह आंदे नहीं आउंदा ते ना आवे मेरे लई आउंदा है। मस्जिद कोई नमाजी नाराज हो जाए ना, बंदा कह दे उहनूं मनाउण चले छड़ो जी साढ़े लिए पढ़ता है ना पढ़े। फरद ते खालिद कहंदे ने, खालिद उदों भी रब की रजा वास्ते लड़दा सी, खालिद हुण भी रब की रजा वास्ते लड़दा। साढ़े अंदर रब की रजा कित्थे रह गई, की खौफे खुदा रह गया, की लीला हयत रह गई। इत्थे मस्जिद च 10 बंदे आपस च लड़ पड़ना ते कोई किसी नूं मना ही नहीं जांदा, बल्कि जिहड़ा मस्जिद विच बहुता बंदा दीन तो दूर होवे ते मस्जिद च अखां कढ़ना, सारी मस्जिद ही आंदी है ना ही आवे ते चंगा। चलिया जांदिया सारे रल के ओदी हदायत दी दुआ कर, अगली नमाज ते अल्लाह ओदा दिल ही बदल देवे। सारे रल के ओदी खैर दी दुआ मंगो कि अल्लाह इहनू भी दीन वाला बना दे, अल्लाह इहनू अमन वाला बना दे, अल्लाह इहनू उच्चा बना दे, अल्लाह इहनू सुच्चा बना दे। मौला जे साडे च कमी ते सानू हदायत दे दे, अल्लाह अगर ए ज्यादती करदा ते इहदा दिल नरम कर। कैसा मंजर, आज मस्जिदां च वो चीज़ नहीं मिल रही जो मस्जिदां च मिलना चाहिए सी। एक कालेज रंग दी बीबी तजियत दा तरीका की है, मेरे मुस्तफा मस्जिद च बैठे ने आप फरमांदे ने, एक कालेज रंग दी बीबी नज़र नहीं आती। कहंदे ने सोनिया वो रात ही फौत हो गई, गरीबनी जी सी, मस्जिद दा झाड़ू देंदी सी। असी सोचिया नबी पाक नू की जगाउणा है, असा आप ही जनाजा पढ़ा दिता है। हुण तेरे मेरे वर्गे हुंदे ते डी वैल्यू कर दे, डी ग्रेड कर दे, ते गल आऊ गऊ कर दे, ते आंदे चल कोई नहीं मर गए अल्लाह दा लोक ना हिरख ना अफसोस। की कहंदे ने मुस्तफा, फरमा दुल्लूनी अला कबरी हा, मैनू ओहदे कबर ते ले चलो, मैं मुहम्मद दुआ ही मांगण। नबियां दे सरदार कबर ते जा रहे। कोई बंदा कवेगा मेरे बाबे दी कबर ते लामा जहीर ने दुआ मंगी, कोई कवेगा मीर इब्राहिम सियालकोट दी दुआ मंगी, कोई कवेगा लामा साजिद मीर साहब दुआ मंगी, कोई कवेगा मेरे बाप दी कबर ते सूफी अब्दुल अजीज दुआ मंगे, मौलाना मुजम्मलुद्दीन साहब ओदी शान दे क्या कहने, जिहदी कबर ते नबियां दा सरदार दुआ भी मंगे ते गैबन जनाजा भी पढ़ा देवे। इत्थे मैं जुमला कहांगा, बंदे नूं पता लगे मेरा रिश्तेदार फौत हो गया, हुण उहदे घर सीधा बैठक च ना आवे, फोन करे फुफी दे पुत्तर नूं, फोन करे ताए दे पुत्तर नूं,
यार मैं स्टाप ते आ गया है, चलिए कब्रिस्तान। वो करो एक बंदा तुरे ते उधरों ए तुरन, जदो कब्रिस्तान पहुंचन कबर ते खड़ा होवे ते दुआ मंगे रो के, अल्लाहुम्मा अग़फिर लहुम वरहमहुम वाफ़ीही वाक़ुअनहुम इन्नक अंतल गफूर रहीम। आसमान वल वेखे, कबर वल वेखे, अल्लाह पाप फरमांदे ने तेनू फुफी तो लालच भी कोई नहीं, ताए तो लालच भी कोई नहीं, मुर्दा सुनदा भी नहीं, मुर्दा वेखदा भी नहीं, मुर्दा खवांदा भी कुछ नहीं, पियांदा भी कुछ नहीं, तेरियां दवावां दा मुताज है। हुण थल्ले कबर विच पिया है, तेनू इहदे तो लालच कोई नहीं। अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरी रजा वास्ते इन्नी गर्मी च इन्नी सर्दी च मेरे बंदे दी कबर ते आया है, तेनू इहदे तो तमां लालच कोई नहीं, तेनू हुण बख्श शौन दी चास आएगी ते मैनू बख्शन दी चास आएगी। जो इंसान चल के कबर ते जांदा है ना, अल्लाह वेख रहा है किनू लालच ही कोई नहीं, तमा ही कोई नहीं। किन्ने बंदे रिश्तेदार ने जेड़े दसो भी जांदे ने कबर ते, इत्थे पूरे दे बैग नाले सिगटां फूकी आउणगे, कलाम बख्शो जी, कलाम बख्शो जी, हुक्का पीती आउणगे, सिगटां पीती आउणगे, अखबारां पढ़ी आउणगे। हुण अल्लाह नहीं वेख रहा कि ध्यान किधर है, उस मूह ने सिगरट पीतियां ने बजुर्गो, उस मूह ने कलाम बख्शो। अच्छा फिर मूह वाल वेंदे रहिंदे ने कि कदों को हाथ मूँह तो फिरे तो मम्मी फिर, यह कलाम बख्शन का तरीका है। कलाम बख्शन का तरीका जो है कि जो बंदा फौत हो जाए तो वह जनाजे न जाए, तो मेरे नबी ने एक जनाजा पढ़ाया, जनाजे च इनिया दुआवां पढ़िया कि पिछला बंदा एक सियाबी आंदा, काश ये जनाजा मेरा होंदा। मुर्दे वास्ते फातिहा पढ़िया करो, दरूद पढ़िया करो। मेरा ईमान है जेड़े बंदे कहिंदे ना मर गया मरदूद ना फातिहा ना दरूद, ये बिल्कुल गल सही कही, जिन्हें भी कही करोड़ वरा भी सही कमां ते सही कही, मर गया मरदूद ना फातिहा ना दरूद। अल्लाह की कसमें मैं जिन्हें मुर्दे बख्शवाना है, जिन्हें जनाजे पढ़ाना है, मैं साडा मुर्दा बख्शे ही नहीं जाता उस वक्त तक जद तक असी फातिहा ते दरूद ना पढ़िए। साडा जनाजा हुंदा ही फातिहा ते दरूद दे नाल, असी दरूद ते फातिहा पढ़ के मुर्दा बख्शवाने, मुर्दा बख्शींदा ही फातिहा ते दरूद नाल। फातिहा कुल बीमारा दारूदा पे कुल बलाई, सूरत फातिहा कल्ला ने ऐसी चीज कुरान च पाई है ये जिंदियां लई भी शफा है ते मरियां लई ओंजी नजात दा तरीका। जनाजे च पढ़िया करो, सूरत फातिहा पढ़ो, दरूद पढ़ो, अल्लाह तुहाडे काम सिद्धे कर दे, मुर्दियां नूं अल्लाह जनता दा हकदार बना दे। अगली सुनो, मेरे नबी फरमांदे ने जो बंदा तजियत ते जाए ते मरन वाले दियां नेकियां याद करके जाए, की करके जाए, वो उत्थे बैठा हुए भूरे ते, ते जिन्ने बंदे बैठे उन्हें चाखे फलाने बंदे ने जड़ा मरिया है ना, इन्हें फलाने साल मेरी धी की जान जाई सी, इन्हें दुध दिता सी, फलानी गली दे वेच पुली नहीं सी बनती, इन्हें पुली बनाई सी, कोलो पैसे ला के बनाते। अच्छा फलानी जगह ते फलाने बंदे की कोई जमानत नहीं सी देंदा, इन्हें रजिस्ट्री दे के उसकी जमानत दिती। फलाना बंदा डिग पिया राह, किसी ने उन्हें चुकया नहीं, यह चुक के हस्पताल छड़ के आए, यानी पुरानी नेकी कोई याद होए ते आप फरमाते ने जो भूरे ते बह के बंदा गिनदा ना, अल्लाह अर्श अज़ीम ते ऐलान करता है फरिश्ते देख लो ये बंदा मैनू पता जिवें दा भी है, पर जिन्हों मेरे बंदे चंगा कह रहे ने मैं उन्हें चंगा ही बना दिता। एक औरत का जनाजा आया ते नबी पाक ने पूछा है किस तरह की औरत, असी तो समझने महलेदार कोई शह नहीं, आओ मैं तुम दसा महलेदार तुम बछा देना तो महलेदार ने तुम फसा देना, अरे ते महलेदार ने आंढ गुआंढ तुम इन्हों बूथा इंजन मूँह करके लंघते जाते जे ना, पर जो तू उ फरिश्तिया बारे ना टंबे इन्हें गवाही दे के तुम फसाना है, जनाजा लंघे नबी पाक। आप प्रबंध ने बीबी किवें दी सियाबिया के सोने, ये नमाज रोज भी बड़ी पक्की सी पर है अंतरी सी, लोकी तो तंग ही महला ये तो तंग ही, ये जबान की कोथरी सी, अखलाक चंगा नहीं। आप प्रबंध ने जन्म नू जाए, एक बीबी का जनाजा आया, आप प्रबंध किस आते सोने नमाज रोज तो थोड़ा जहा काम हो रहा ही सी, पर इनू लोग आते ने गलिया के कख भी डीकते पैन के, गली के कखा भी लोड़ सी,
आप फरमाते ने वह तो अल्लाह ना मामला नमाज रोजे का तो जेड़ा लोकी उन्होंने खलाक ना याद कर रहे हैं अल्लाह ने जन्नत दे देने अकीदे च शिरक ना हो बोलो अकीदे च शिरक ना हो ते अल्लाह कहता मैं अपने बंदियां दी बारे काम की रखे है कि एक बंदे नू सही बुखारी च लिखा इमाम बुखारी आर्डर हो जाएगा जन्म जान दा भी चलो इन्हू लै जाओ फिर अल्लाह आवाज मार इन मेरे को लिया अपने आइन अर्श दे थले कुर्सी दे पाए दे नाल खड़ा करना उतो अल्लाह अपनी रहमत की चादर फैलान नूर की लाट वजेगी बंदे दे चेहरे ते उन्हों अपनी रहमत की चादर च ले लेंगे ते कहेंगे फलाना गुनाह किता सी बंदा रोन लग पेगा खौफ ना रखे हाँ मैं किता सी अल्लाह कहन गया भी किता सी हालत मेरी बुढ़ी नूं भी नहीं पता ते ये तुहानूं पता है मैं किता सी सारे गुनाह अल्लाह विखा देगा कि तू आ भी किता तू आ भी किता पर अल्लाह कहेंगे डर ना तू अज तक मेरा शरीक नहीं बनाया जा मैं तेन जन्नत अता फरमा गुनाह ही गुनाह होंगे उदे सिर्फ इको नेकी तौहीद वाली हो अल्लाह कहेंगे तू मेरा शरीक नहीं सी किसी ने बनाया तू क्या सी तेरा जोड़ कोई नहीं तेरे जिहा कोई नहीं आ तुसी बडेरे बंदे वेखे बुढ़े जिड्डी मर्जी नवी कोठी च वार दो उन्हें कहना जिहड़ा मैं बनाया उहदे वर्गा विखाओ आ मकान जिहड़ा बाबियां बनाया हुंदा है सूफी अब्दुल वली साहब जिहड़ा बना गए बोलो अब्दुरमान जिन्हें मर्जी उत्थे नवे बनाए हजार ते सूफी साहब नूं नहीं मना सकदा भी आ कोठी चंगी बनी हुण आना जिहड़ा मसाला असां लवाया ला के बहाओ जिहड़ा चूना असां लवाया है जिहड़ा असां पानी इहनूं लाया कंधा नूं ला के बहाओ तुसीं ते वरदे नहीं जे बोलो कहिंदे कि नहीं बुढ़े ओए बुढ़े अपने बनाए मकान का शरीक बर्दाश्त नहीं करदे ते रहमान का शरीक मुसलमान किवें बर्दाश्त करे अल्लाह अपना शरीक किवें बर्दाश्त कर सकता तजियत का तरीका यह है कि जदों तुसा मर्ग ते जाना बोलो दियां की सिफता बयान कर रही सूफी अब्दुल अजीज साहब की एक नेकी सी कि दुध दे प्याले लैके ते अपनी मां वल जांदे सन वड्डे भरा वल जिधर मां हुंदी सी ना उधर रोज दुध का प्याला लैके जांदे सी एक किड्डी वड्डी नेकी कि असीं उहनां दे मरण तो बाद याद कर रहे माड़िया के काम कर जाते नबी पा ने फिर मैं जरा माड़े के काम जाता है वो दे एक कदम तो 70 गुना माफ होंगे 70 नेकियां मिलदी तो 70 दर्जे बुलंद होंगे आप फरमाते हैं जोड़ा बंदा तजीयत कर जाए अल्लाह की रजा वास्ते एक सियाबी ना हजरत उमैर उन्होंने ना असं तो हम तजीयत भी कर जाने ना बंदा को बंदा वेख के जे कोई टौरी माहौल वाला तो वो तजियत कर तुर जाने तो जे कोई माड़ा जहा तो छोड़ पर ठीक इतने कलाम बख्शता बस ठीक वो हजरत उमैर छोटा सियाबी वो तोता फौत हो गया तो नबी पा ने पूछा उमैर नज़र नहीं आता सदके जावा मुस्तफा की शान तो जिन्होंने छोटे तो छोटा सियाबी भी नज़र वेचे साढ़ा इतने भाई जान ताड़ा की नाम से पूरा अब्दुल्ला साहब इतने सारे नमाजियों मैं वेख्या जोड़ा नाम ही आवे कभी पूछिए ही यार फलाना नहीं आया फलाना नहीं आया आप ताया जी मैं जानता नहीं आंदा मैं इतने बैठा किड्डे प्यार ने मैं बोले मैं ताया जी की हाल है ना मैं उन्होंने वेख्या कभी ना मिलिया वो बंदा जो किसी मिले तो इंज दे लफज बोले कि मरण तो बाद वो याद रखे यार मैनू जानता भी नहीं सी मैनू इन्ने प्यार ना बख्शिश ली तो लम्हा ही काफ़ी बख्शिश ली ते लम्हा ही काफी है दुनिया उत्ते बंदे ऐसा बैन खलोन बना तू अवें ते हर कोई हसे टुर जावे तेरा हर कोई लवे ना तेनू गलियां दे कख भी याद रख आ कई बंदे महल्ले च मरदे लोकां दी जान छुट्टी एक झूठ मुक्की ते कई मरदे ने ते लोकां दे या अल्लाह इहदे थां सानू लै जांदा ते लोड़ ही बड़ी ते कईआं दा लान हुंदा ते लोकां दे ने राती असीं इकट्ठे ही ताश खेडदे पए सी ते कईआं दा लान हुंदा उहदे इशा दी नमाज़ असां इकट्ठी पढ़ी सी गल है ना गवाही पैंदी है ना वो अमैर दा तोता फौत हो गया अमैर दास हो गया मसीते ना आवे रोटी ना खाए आप फरमांदे ने चलो चलिए अमैर दे तोते दी तजियत कर अहीं बंदियां दी तजियत करनी जांदे नबी एक तोते दी तजियत वास्ते अच्छा दसो भी उस बच्चे दी किन्नी शान होनी जिहदे घर नबियां दा सरदार पहुंचिया होवे
बुआ खड़काया अंदर दाखल हो हरमांदे ने मेरा उमैर किथे आ आंदे सोने उमैर किसी दे मत्थे नहीं लगदा उहदा तोता फौत होया ते खांदा भी कुछ नहीं ते पींदा भी कुछ आ फरमांदे ने उहनू मेरे कोल बिठाओ अंदर गए ते अपने पट ते पा लिया गोच चुक लिया मुस्तफा ने सिर ते हथ रख के प्यार दिता इतने दो बच्चे मैनू मिले सी ना अब्दुरमान कर तो मैं सिर ते प्यार दिता मुस्तफा ने सिर ते हाथ रखिया शफकत वाला ते गोद दे विच बिठा के क्या मैर तेरे तोते वर्गा ते पूरी दुनिया च तोता कोई नहीं असा लभ भी नहीं सकते उदी तारीफ की रज के बाद चो आख्या पंच होर तोता लैवांगे पर जेड़ा तेरा तोता है उहदे वर्गा ते है ही कोई नहीं उदी तारीफ की ते नाल क्या आप होर लै आवांगे ते मैर तू मेरा चन्न आप होर लै आवांगे इन्निया नबी पाक ने गल्लां सुनाईया उमैर मुस्कुराण भी लग पिया ते मेरे नबी आंदे ने रोटी खाइए रोटी भी खाण लग पिया नबी पाक ने उठ के मसीते भी आन लग पे उहदा गम भी हल्का किया उहदे च उहदे दी तारीफ भी की ते नाल क्या उहदे वर्गा नहीं लभना यानी उन्हें दस्या भी जरा तेरा तोता सी ना उहदे वर्गा नहीं लभना वह बड़ा ही सोहना बड़ा ही चंगा पर मैर आप होर लै आवे तो मैर खुश हो गई मस्त चुन लग पे एक वडेरी जी माई तो सामने मस्जिद च खड़ी जुतियां लागे तो सरकार नूं आवाज मार के कहंदी है तालिया मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते मुस्तफा सहाबा चुट के उहदे वल चले गए हुण मैं जो इत्थे बैठा वां ते बाहरों मैनूं कोई आखूरा वो मौलवी जी तुसा आखना तू नहीं आ सकदा मौलवी साहब कोल मौलवी साहब कहना इत्थे आ चल बह जा तां जी कह सकदे ना नबी पाक आप उठ के उहदे कोल वो घंटा गल्लां ही करदी रही मुस्तफा सहाबा नूं गुस्सा चढ़े भी सोने आए तो मदीने च इहदे कोल लागे नहीं लगता है पागल जी औरत इहदी गल ही नहीं कोई सुनदा तुसीं घंटा हो गए इहदियां गल्लां सुण आपने परमा अच्छा आपने परमा बीबी नूं फिर बुला के लिया वो फिर आई आप फरमांदे ने जदों तेरी कोई गल ना सुने ते आके मैनू सुना जिया कर यानी मदीने च जदों तेरी कोई भी ना सुने ते तू मेरे नाल आके दुखड़े फोल लिया इन्ना प्यार सी मुस्तफा यहूदी बच्चा चंद दिन नजर ना आया आप फरमाते ने बच्चा कितने सही मुस्लिम च इमाम मुस्लिम बिन हजाज ने लिखे है आप फरमाते ने बच्चा कितने सोने वो तो बीमार है तेरे मेरे वर्गा चल सानू की आप फरमाते ने चलो अस यहूदी दे घर चलीए सदके जावा नबूवत वाली शान वाली जिंदगी तो बुआ खड़काया अंदरों आवाज आई है कौन है मौका टैम जो न जाने ओ खतीब कादा है जेड़ा मर्ज न दसे ओ तबीब कादा है जेड़ा दिलां च न वसे ओ हबीब कादा है आप मौका सियान गए मौलाना साहब अब्दुल्ला साहब अब्दुल मौलाना जमल साहब मौका सियान गए भाई जान बुआ खड़काया ना अंदर यहूदी ने क्या मन दकल बाप दरवाजे ते कौन मन अंता तुसी कौन ते मेरे नबी आंदे ने आना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते नाल नबी पाक फरमांदे ने ये नहीं क्या यहूदी बच्चा किथे आप फरमांदे ने ओ मेरा बच्चा किथे मेरा पुत्र किथे मेरा लाल किथे यहूदी दे दिल च घर कर गए नबी पाक कि मेरे पुत्र नू नबियां दा सरदार कह रहा है कि मेरा पुत्र कितने जिमें आप किसी घर मिल जाइए ना बच्चे लागे खेडते हो तो असं पैसे नहीं देंगे जो प्यो कोल बैठा हो ना जेब च 100 रुपया कट के उन्होंने देने ताको दे प्यो दे दिल च मेरी मुहब्बत पवे कि ने मेरे बच्चे 100 दिता नबी पाक च कितनी हिकमत सी आपने वे बाप न क्या मेरा पुत्र कितने तो जिन्हें मिला नहीं सी उन्हें कहा जी बच्चा तो उस कमरे च बीमार पिया है ते मुस्तफा फरमाते ने मैनू ओहदे कोल लै के चलो आप कोल जाके मत्थे ते हथ रख्या कहंदे पुत्रा तैनू मेरे नाल प्यार बड़ा है ते तू कह दे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका ला व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु वर रसूल ते बच्चे ने बाप वल निगाह मिलाई अब्बा जी की मशवरा है ते बाप दा दिल ते बूहे ते मुस्तफा ने जित लिया सी कहंदे घर आया नू की मोड़ना है हुण अपनी मर्जियां कर
बच्चे ने कहा जी पढ़ाओ कलमा, हजूर ने इधरों कलमा पढ़ाया वाहदाहू, उधरों आबदोहू, जदों कलमा जबान ते मुकम्मल होया इधरों रूह परवाज हो गई, या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमाइना इरजी इला रब्बिक राजियतम मरजिया, ऐ मुतमैन जान मेरे नबी ने यह नहीं कहा इहदे च मेरा कमाल, आप फरमाते ने अलहम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अनकाज़हू मिनन नार, अल्लाह तो किनिया तारीफां दा लाया के एक बंदे नु जांदियां दोजक चो कढ के जन्नत दा हकदार बना दिता है, दोजक चो कढ के जन्नतां दा हकदार बना जांदियां जांदियां ते असी मरन वाले दे लागे जाके उन्हूं तकलीफ दे वाले लफ्ज़ कहने फलाना तेनू मिलन आया के नहीं चलिया, नहीं आया ते तू ओदा दिल क्यों दिखा रही है, असी मरन वाले पुछदे फलाना आया है, फलाना तेनू मिलिया है, फलाना तेरे नाल बोलदा नहीं सी आया पता लैन, जख्मा ते नमक छिनकदा है, आप फरमांदे ने बीमार बंदे कोल जाके गल्लां इंज दियां करनियां कि ओदी आखरत नाल लैन मिले अल्लाह वल लैन मिले, असीं मरन वाले दे लागे बह के आने फलाना आया वो नहीं आया, तो चल नहीं आया तो साडा की कर लिया, असीं भी ना गां जावांगे, मरन वाले नूं सगों कुफर सिखाउने किहदा ढिड भरे इहदे दिमाग भरे इहदे विच कुफर भरे, ते ओ कई मरन वाले प्रेरणे सख्त हो जाते हैं, वह आते हैं फलाना आ भी जाए तो मेरी मंजी नू हाथ ना लाउन दिया, फलाना मेरा मूँह ना वेखे, फलाना मेरा जनाजा ना पड़े, ये गल्लां कढ़ाउंदा शैतान मूँह चो कि इहदी खीर गंदी करा, बोलो इहदी खीर गंदी कर, असी मर लगे आने फलाने नू रिश्ता ना दिया जे, फलाने ना काम ना करे जे, फलाने नू थड़े ना चढ़न दिया जे, बई तेनू की लगे तू अपना कुफर बालों नू मुंतकिल करके जा रहा। मेरे दोस्तों मेरे बुजुर्गो ये कुछ मरूजात सी मेरिया, मैं दुआ करना है अल्लाह जिन्ने बैठे ये गल्लां मैं तजीयत दे वाले नाल कीतियां है अल्लाह साडे दिलां नूं इंजदा बनाए, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाकिबातिल मुत्तकीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूल नबील करीम, या रहमान या सलाम या जुबारू या कुहार या काजी अल आजाद या अल मुश्किलात, अल्लाह सब दियां मुश्किलां आसान फरमा, اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الابيض من الدنس، اللهم ابدله دارا خيرا من داره واهلا خيرا من اهله وزوجا خيرا من زوجه، اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من احييته منا فاحيه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان، اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده، الله صوفي صاحب دی قبر نو جنت دا باغ بنا، मौला पसे मान नू सबरे जमील ता फरमा, साडे जिन्ने बैठे ने जिन्हां दे अजीज दुनिया तो चले गए कबरां जन्नत दा बाग बना, अल्लाह बे औलादन नेक औलाद ता फरमा, ईमान ते रखी ईमान ते मारी ते मरदे वक्त कलमा नसीब फरमाई ते क्यामत अल अपने हबीब दी शफात नसीब फरमाई, अल्लाह किसी का मुताज ना करी तुरदियां फिरदियां लजाई, ते अल्लाह क्यामत नू अपने अरशे अजीम दे साए थले जगह ता फरमाई, अल्लाह जन्नतुल फिरदौस अता फरमा, सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन वअला आलिही वसहबिही।